हाय फ्रेंड्स, देखिए ये हमारे पास बूट केबल आया हुआ है। ये फुल शॉट है। इसे हम रिपेयर कैसे करेंगे ये देखिए। ये हमने केबल ले लिया और इसमें मशीन में लाएंगे हम इसे। ये देखिए केबल फुल शॉट है। ये देखिए लाइट जल रहा है इसका, ये रहा। और इसे हम रिपेयर करेंगे। मैं अपने फ़ोन को वीडियो पे लगा दे रहा हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसे हम खोलेंगे केबल को। और तो खोलने के बाद हम इसे चेक करेंगे। ये देखिए ये स्क्रीन निकल आई, स्क्रू। और ये हमने खोल दी केबल अपनी। और ये देखिए इसके अंदर भी 2 पीस लगे हुए हैं इसमें। ये रहे, इन्हें भी हम खोलेंगे। ये भी हमने खोल दिए। अब हम इसे चेक करेंगे। ये हमने इसको बाहर निकाल दिया। ये देखिए हम इस पर हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे। तो ये शॉर्ट दिखा रहा है ना। अब हमें क्या करना है कि ये देखिए फ्रेंड, अब हम इस वाले ट्रांजिस्टर को रिमूव करेंगे। ये जो दिख रहा है इसको हम रिमूव करेंगे। ये दिखाई दे रहा है ये वाला। ये देखिए ये हमारा निकल चुका है, ये रहा। इसे हमने निकाल दिया है। ये रहा हमारा ट्रांजिस्टर, ये रहा।
ये देखिए कुछ ऐसा होता है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये ऐसा दिखता है कुछ। इसकी 3 लेग होती हैं। ये देखिए, ये रहा। इसे हमने निकाल दिया, इसे हमने रख दिया साइड में। और हम अपनी बूट केबल को चेक करेंगे मशीन में लगा के। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे यहाँ से निकाल दिया था, यहाँ से। अब इसे हम मशीन में लगाएंगे। और मैं अपना कैमरा निकाल दे रहा हूँ आपको दिखाने के लिए। ये देखिए, ये रही मेरी केबल और ये रही मेरी पिन। मैं इसमें लगाता हूँ मशीन में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये लगा दिया पॉजिटिव और हमने ये लगा दिया नेगेटिव। देखिए फ्रेंड्स, हमारी मशीन कहीं भी शॉर्टिंग नहीं दिखा रही है, इसकी शॉर्टिंग निकल चुकी है। ये देखिए केबल हमारी ये रही। ये देखिए, हमने ये इसमें से हमने निकाला था, यहाँ से ये वाला ट्रांजिस्टर रिमूव किया है बस, और हमारी केबल की शॉर्टिंग निकल गई। ये वाला ट्रांजिस्टर आपकी मशीन में शॉर्टिंग आए ऐसी केबल में, तो आपको सबसे पहले ये ही निकालना है। फिर चेक करनी है केबल। अगर इससे भी ना शॉर्टिंग निकले तो आपके लिए फिर क्या करना है, अभी मैं आपके लिए दूसरा स्टेप बता रहा हूँ। ये निकाल दिया मैंने। अगर इसे निकालने के बाद भी आपकी शॉर्टिंग नहीं निकलती है, ठीक है ना, इसे निकालने के बाद भी आपकी शॉर्टिंग नहीं निकलती है, तो आपके लिए करना है, तो आपके लिए मेरा स्क्रू कहाँ गया, चिमटी कहाँ गई, ये रही। तो आपके लिए करना है, सेकंड स्टेप में करना है आपके लिए, इस आईसी को निकालना है। इस वाली आईसी को निकाल के और इसकी फर्स्ट वाली पिन और ये इसकी फर्स्ट वाली पिन यहाँ पे जंपर लगा देना है। शॉर्टिंग आपके 101% निकल जाएगी। मैंने पक्का प्रैक्टिकल करके देख लिया है। इस आईसी को निकालना है सेकंड स्टेप में, उससे नहीं होता है तो वैसे निकालने के बाद इसकी फर्स्ट वाली पिन और ये इसकी यहाँ फर्स्ट वाली पिन पे जंपर लगाना है। ऐसे निकालने के बाद आईसी को निकाल के हटा देना और यहाँ पे जंपर कर देना आपके लिए, इसकी फर्स्ट वाली पिन और ये फर्स्ट वाली पिन पर। तो आपकी बूट केबल 100% रिपेयर हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना चैनल को। बस इतना ही था हमारी वीडियो में।